भैरवी सिंह मैम, प्लीज पिक अप द कॉल। भैरवी सिंह मैम, आपका फ़ोन आया है। थोड़ी सी टाइम निकाल कर फ़ोन को रिसीव करी और बात करी। भैरवी सिंह मैम, प्लीज पिक अप द कॉल। अर्जेंट बात करनी है भैरवी सिंह मैम, आपकी छोटी सिस्टर का फ़ोन आया है। थोड़ी सी टाइम निकाल कर फ़ोन को रिसीव करी और बात करी।